अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हमारे पास ये एक ओवन आया है रिपेयर होने के लिए। इसके अंदर फ़ॉल्ट ये है कि इसका जो टाइमर है वो कुछ अच्छी तरह काम नहीं करता। उसको कैसे रिपेयर करना है या उसको कैसे चेंज करना है, इसके मुतल्लिक़ हम आपको इस वीडियो में तफसील के साथ बताएंगे। इसका जो ऊपर टॉप कवर है वो मैंने पहले ही ओपन कर लिया है। ओपन करने की वजह यही है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो और थोड़े टाइम के अंदर अच्छी मालूमात आपको मिल जाए। और दूसरी चीज़, इसके अंदर जो टाइमर लगा हुआ है उसके अंदर फ़ॉल्ट, टाइमर के अंदर फ़ॉल्ट क्या है, उसके अंदर फ़ॉल्ट ये है कि जब भी इसको ऑन करते हैं ऑन तो हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद इसके अंदर टाइमर के अंदर स्पार्किंग होती है और टाइमर ऑफ हो जाता है। हम चाहते हैं कि इसको रिपेयर ना किया जाए और इसको पूरे जो टाइमर है उसको चेंज कर दिया जाए। मैं अभी आपको इसको चला के ऑन करके चेक करवाता हूँ। ये मैंने इसको ऑन किया, ये अब वो ऑफ़ हो गया। पहले इसकी स्पीड क्या थी, अब इसकी स्पीड क्या है। अब जो अंदर स्पार्किंग हो रही है उसकी वजह से जो इसका जो टाइमर है वो काम करना छोड़ गया है। माइक्रोवेव ओवन के टाइमर जो हैं, डोलेंस कंपनी का हो, हायर का हो, कोई किसी भी ऐसी कंपनी का टाइमर हो, वो बेसिकली मुख्तलिफ़ साइज़ में होते हैं। काफ़ी उनके साइज़ जो हैं वो चेंज होते हैं। तो सबसे पहले हम इसको निकालेंगे। इसका जो पैनल है जिसके ऊपर ये नाब लगी हुई है, ये आप चेक करें, इनको हम बाहर निकालेंगे। निकालने के बाद फिर हम इसको चेंज करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर एक स्क्रू लगा होता है, यहाँ पे इसको हम ओपन करते हैं। हमने उस पेज को ओपन कर दिया है। ये इसका पैनल जो है इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इसकी जो पिनें लगी हुई हैं इसके साथ वो हम उतार लेते हैं। हमने इस पैनल को बाहर निकाल लिया, टाइमर को बाहर निकाल लिया। अब इसको ओपन करते हैं। यहाँ इसके 3 स्क्रू लगे हुए हैं, इनको ओपन करते हैं। माइक्रोवेव ओवन के अंदर काफ़ी सारे फ़ॉल्ट होते हैं। हीट गन का फ़ॉल्ट हो गया, ट्यूब का फ़ॉल्ट हो गया, डायोड का फ़ॉल्ट। ऐसे किसी भी फ़ॉल्ट के लिए आप हमसे पूछना चाहें, कोई हेल्प लेना चाहें तो हम इंशाल्लाह आपको ज़रूर, आपके कमेंट्स का जवाब इंशाल्लाह ज़रूर देंगे। ये इसका हमने टाइमर निकाला है, ये आप चेक करें, ये इसका टाइमर होता है। हमने इसके अंदर चेंजिंग क्या करनी है, हमने इसकी ये जो नाब हैं इनको उतार लेना है। दोनों को उतार के जो हमारे पास ये टाइमर है, आप इसकी और इसकी फ़िटिंग के देख सकते हैं कितना फ़र्क है। हमने इसको कैसे निकालना है, हमने ये जो पतरी है इसकी, ये जो इसकी फ़िटिंग है ये उतार के इसको लगा देनी है, इसकी फ़िटिंग उतार के इसको लगा देनी है। अब मैं इसकी फ़िटिंग चेंज करने लगा हूँ। फ़िटिंग चेंज करने के बाद हम इसको उसके अंदर मुकम्मल सेट करेंगे। फिर दोबारा आपको इसको चला के चेक करवाते हैं। हमने इसकी फ़िटिंग को अलग कर लिया है और हम दूसरे टाइमर को, इसकी फ़िटिंग को हम अब अलग करते हैं। इसके तीनों स्क्रू जो हैं वो हमने ओपन कर लिए हैं, ये आप चेक करें। इसको उतार के इसकी जगह पे हम ये जो इसकी अंदर इसके फ़िटिंग जो होनी है, जो इसकी जेन्युइन फ़िटिंग है वो हम लगा रहे हैं। इसको हमने इसकी मुकम्मल फ़िटिंग जो है वो चेंज कर दी है। अब इनकी नाब्स जो हैं वो लगा के दोबारा उसके अंदर मुकम्मल इसको इंस्टॉल करेंगे और फिर आपको चला के दोबारा चेक करवाते हैं। ये अब चेक करें, हमने पैनल के अंदर इसको मुकम्मल लगा दिया है, इसको फिट कर दिए। अब हम इसको इसके अंदर लगा के आपको दोबारा चला के चेक करवाते हैं। हमने इसको बिजली के अंदर लगा दिए। अब चेक करें इसकी आवाज़ पहले कैसे थी और अब कैसे, पहले इसकी लाइट कैसे थी और अब कैसे है। मैं इसको ये पानी जो है वो रख के गर्म करके आपको चेक करवाता हूँ।
अभी इसका पानी जो है वो बाहर निकालते हैं। तकरीबन 1 मिनट हो चुका है। मैंने बीच में से वीडियो को ऑफ कर दिया था, टाइम ज़ाया ना हो। ये आप चेक करें, पानी गर्म हो चुका है, भाप इसके अंदर से निकल रही है। आज की हमारी वीडियो यहाँ तक की थी। इंशाल्लाह हाजिर होंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।